सभी लोग तंग रह गए जब इस गुफा से आने लगी हनुमान जी की आवाज। तो ये घटना है श्रीलंका की, जहाँ पर एक 300 साल पुरानी गुफा मौजूद है और गांव वालों का कहना है कि शाम होते ही इस गुफा से हनुमान जी की आवाज आने लगती है। लेकिन जब कुछ लोग सच्चाई का पता करने के लिए इसके अंदर गए तो दिखाई दिया कुछ ऐसा जिसे देखकर आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। लेकिन उसे देखने से पहले आज जो भी मेरा सच्चा भक्त मेरे लिए एक लाइक और सब्सक्राइब करेगा और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम 3 बार लिखेगा, आज मैं उसके सपने में आऊंगा। यकीन नहीं होता तो करके देख लो। तो गुफा के अंदर हनुमान जी की ये तस्वीर दिखाई देती है।